में जाके और उसके बाद टाइगर ने बहुत सारी मस्ती की और उसके बाद टाइगर खुश हो गया। फिर टाइगर ने बोला कि वाह, ऐसे करके टाइगर हैप्पी हैप्पी हो गया, बहुत हैप्पी हो। तो टाइगर ने बोला कि मैं जा रहा हूँ आश्वी से मिलने, क्योंकि आश्वी बहुत अच्छी लड़की है और वो अपनी मम्मा की बात भी मानती है। तो उसके बाद टाइगर ने फिर बहुत हैप्पी महसूस किया। फिर टाइगर चला गया अपने घर। फिर टाइगर आया शाम को और उसने बोला, हेलो आश्वी, हाउ आर यू डूइंग, ऐसे बोला टाइगर ने। तो आश्वी ने बोला कि आई एम फाइन, आई विल कम टू यू एंड आई विल प्ले विथ यू। और उसके बाद टाइगर बहुत अच्छे से सबके साथ हैप्पी हैप्पी